हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। एक और नए वीडियो पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आई होप आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज बैठी हूँ आज डेली ब्लॉग नहीं है, मैं बैठी हूँ तो इसका मतलब आज डेली ब्लॉग तो बिल्कुल भी नहीं है। आज मैं बैठी हूँ आप सबके रिक्वेस्ट पे। बहुत दिनों से रिक्वेस्ट तो काफ़ी सारा है, तो सारे रिक्वेस्ट तो एक वीडियो में कंप्लीट नहीं होगा। तो आज मुझे ना थोड़ी सी एक्चुअली गर्मी इतनी ज़्यादा है ना, तो बार बार नहा रहे हैं और बार बार नहाने की वजह से ना ज़ुकाम सा लग रहा है मुझे। तो मैंने सोचा ज़ुकाम सा लग रहा है, बार बार छींक आ रहे हैं। और मेरे तो सब्सक्राइबर ऐसे हैं ना, सब स्नीजिंग के वीडियो पसंद करते हैं, नोज़ रिंग ये सब वीडियो पसंद करते हैं। तो स्नीजिंग वीडियो की रिक्वेस्ट तो काफ़ी दिनों से है, काफ़ी दिन साल कह सकते हैं। तो सोचा आज मैं ऐसे ही मुझे बहुत सारे छींक आ रहे हैं, तो अभी मोबाइल ऑन कर लिए हैं। तो अभी मोबाइल ऑन करके छींकते हैं। तो अभी जब मोबाइल ऑन करके बैठे हैं तो अभी छींक नहीं आ रहे हैं तो अभी छींक नहीं आ रहा है, तो इसलिए मैं सोच रही हूँ। तो एक कागज़ का टुकड़ा ले लिया है, जैसे मैं वो नाक में थोड़ा सा अगर लगाएंगे ना तो छींक आ जाएगा। और जब ये छींक मुझे ज़रूरी है, सर ना बहुत बिल्कुल भारी हो गया है, तो अगर एक दो बार छींक लेंगे ना तो मुझे अच्छा लगेगा। और नोज़ पिकिंग की वीडियो थी, तो नोज़ पिकिंग नहीं कर पाऊँगी मैं। ईयर पिकिंग की वीडियो थी, तो सोचा कि पहले ईयर को थोड़ा दिखाते हैं, सामने आ जाते हैं। और मैं अभी भी प्रिंचिंग नहीं करवाई, ये भी काफ़ी लोगों के सवाल है कि मैं कब करवाऊँगी। एक्चुअली कुछ दिनों तक मैं वीडियो ही नहीं डाल रही थी ना, तो थोड़ा सा दिल बैठ गया था, तो ये सब से ना निकल आई थी, तो इसलिए नहीं तो अब तक हो जाता। तो अभी दोबारा से मन बनाए हैं वीडियो डालने का, तो अभी दोबारा जाऊंगी। मैं जब जाऊंगी तब भी हो जाएगा, लेकिन मुझे खुद टाइम नहीं मिल रहा कि मैं थोड़ा सा टाइम निकल के मैं जाऊं वहाँ पे उनके घर। ज़्यादा दूर नहीं है, पास में ही है, तो मुझे तो जाना तो पड़ेगा। और सुई तो मैं ले आई हूँ काफ़ी दिन पहले, सुई धागा तो है, अब बस जाने की देरी है। मैं जाऊँगी फटाफट हो जाएगा। ये तो 10 मिनट शायद लगेंगे, शायद कह रहे हैं, पता नहीं कितना टाइम लगेगा। तो बस यहाँ पे करवाएंगे। तो प्लीज़ सॉरी कह रही हूँ, क्योंकि मैं लेट कर रही हूँ ना, काफ़ी दिन से बस कह रही हूँ करवाएंगे, हो नहीं रहा। तो यहाँ पे करवाएंगे, ठीक है। मुझे ना रिक्वेस्ट उस दिन कह रहे थे कि बिल्कुल ऊपर करवाने के लिए यहाँ, लेकिन यहाँ मैं नहीं करवाऊँगी। यहाँ ना बहुत हार्ड होते हैं, यहाँ करवाएंगे ना बहुत दर्द होगा, तो मैं यहाँ नहीं करवाऊँगी पहले तो यहाँ करवाते हैं, ठीक है। पहले यहाँ करवाते हैं। यहाँ करवाने के यहाँ तो सॉफ्ट है बिल्कुल, यहाँ दर्द नहीं होगा, इंजेक्शन जैसा दर्द होगा, मैं खुद फील कर रही हूँ। यहाँ दर्द नहीं होगा, क्योंकि नाक में जब करवाई थी, ये तो थोड़ा सा हार्ड है, फिर भी इतना मुझे दर्द नहीं हुआ था जब किए थे। वो तो बाद में दर्द हुआ, लेकिन जब सुई चुभाए तब दर्द नहीं हुआ था, हल्का सा इंजेक्शन जैसा। तो यहाँ पर भी उतना दर्द नहीं होगा। यहाँ तो फिर भी हाथ लगते हैं, ये इसलिए दर्द काफ़ी लंबा ये दर्द रह गया मेरा। तो यहाँ मुझे लगता है जल्दी सूख जाएगा, ऊपर है ना ये, तो यहाँ जल्दी सूख जाएगा। अब देखते हैं, बहुत जल्दी मैं प्रिंचिंग करवा लूँगी, ठीक है, बहुत ही जल्द। पता नहीं दुर्गा पूजा के टाइम मैं पहन पाऊँगी कि नहीं, लेट कर रही हूँ ना मैं, तो पता नहीं पहन पाऊँगी कि नहीं, देखते हैं। और ये नोज़ हेयर रिमूव के वीडियो की रिक्वेस्ट थी। नोज़ हेयर रिमूव तो मैं नोज़ हेयर तो मुझे खुद मेरा है ही नहीं, थोड़ा बहुत जितना भी, ये रिमूव कैसे करें मुझे खुद पता भी नहीं है। सोची थी कि यूट्यूब पे वीडियो देख लूँगी कैसे रिमूव करते हैं, तो वो भी मुझे याद नहीं था। तो अब देखेंगे, उसके बाद अगर मुझे लगा कि मैं कर पाऊँगी तो कोशिश करेंगे। और नोज़ पिकिंग मैं नहीं कर पाऊँगी,
नोज़ पिकिंग नहीं कर पाऊँगी। और ओरिजिनल नोज़ रिंग डाल के मतलब वीडियो बनाने की रिक्वेस्ट है। ओरिजिनल रिंग तो ये तो दोनों ही मेरे ओरिजिनल है। तो उस दिन मैं यहाँ पे फॉल्स डाली थी ना, उस वीडियो पे कमेंट था कि ये निकाल के ओरिजिनल डाल के वीडियो बनाओ, उसमें ज़्यादा व्यूज़ मिलेगा। अब वो पता है मुझे कि उसमें ज़्यादा व्यूज़ मिलेगा, लेकिन ये बार बार निकालना, इसको पहन से फिर से पहनना तो दर्द हो जाते हैं, तो बार बार नहीं निकाल सकती मैं। ये दुर्गा पूजा के बस कुछ दिन पहले मैं इसको निकाल के मेरा जो एक दूसरा रिंग है वो पहनूँगी सिर्फ का, ये निकाल के वो पहनूँगी। लेकिन अभी ना ये मतलब ऐसे नॉर्मल लुक के लिए ना यही ठीक है। और वो जो है मेरे पास, वो दुर्गा पूजा के टाइम साड़ी पहनूँगी ना तो उसमें अच्छा लगेगा, तो तभी पहनूँगी वो, तभी फटाफट 1-2 छींक, है ना। वीडियो ज़्यादा लगाएंगे, वैसे ही बहुत बकबक कर लिए हैं वीडियो, वैसे ही सब खींच के देखेंगे कि मतलब कुछ है या नहीं, है ना। पता है मुझे, चलो कोई बात नहीं। चलो अभी ये कर लेते हैं, है ना। तो मैंने ये बना लिया है, ठीक है। देखते हैं, काफ़ी दिनों बाद मैं ये स्नीजिंग वीडियो लेके बैठी हूँ। एक्चुअली 2 दिन से ब्लॉग डाल रही हूँ ना, तो ब्लॉग वीडियो में तो मेरा व्यूज़ है नहीं। कहा ना, बस इसके डालने की देर है बस। हो गया। काफ़ी दिनों बाद मैंने मतलब स्नीजिंग वीडियो की है। अभी भी गुदगुदी सा लग रहा है। और भी होगा, लेकिन और वीडियो में ज़्यादा लॉन्ग बनाना नहीं चाहती हूँ, ठीक है ना। चलो आज का वीडियो इतना ही। काफ़ी दिनों से ये रिक्वेस्ट थी ना स्नीजिंग वीडियो की, ये क्यों नहीं कर रही हूँ, ये सवाल और ये सब मतलब, तो सारे सवालों का एक वीडियो बन गया, मेरा वीडियो भी बन गया, सवालों का जवाब भी मिल गया, ठीक है। ओके, गुड नाइट। सब अच्छे से रहना, खुश रहना और स्वस्थ रहना। और चैनल सब्सक्राइब और वीडियो पे लाइक कमेंट की बात क्या करें, ये अपनी अपनी मर्ज़ी है। मेरे वीडियो में कोई लाइक ही नहीं करते हैं, पता नहीं। वीडियो देखते हैं, वॉच टाइम भी मिलता है मुझे, लेकिन वीडियो पे लाइक नहीं करते। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। वीडियो पे अगर मन हो तो वीडियो पे एक लाइक कर दे, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। गुड नाइट। कल डेली ब्लॉग मिलेगा, आज ये वीडियो दे रही हूँ, कल डेली ब्लॉग मिलेगा, ठीक है। बाय। मैं चाहती हूँ ना कि मेरे ये जैसे नोज़ रिंग की वीडियो, स्नीजिंग वीडियो, ये सब वीडियो में जितने व्यूज़ आते हैं ना, थोड़ा इसका आधा व्यूज़ भी अगर मेरे डेली ब्लॉग में आ जाते हैं ना, तो मैं हैप्पी हो जाती। उसमें तो 100
मतलब व्यूज़ भी नहीं आते हैं। तो अगर 100 व्यूज़ भी आ जाते ना तो मैं हैप्पी हो जाती। क्या करें, नहीं मिलते हैं, जो चाहते हैं वो नहीं मिलते हैं। गुड नाइट।